कैमरा माउंट था स्ट्रैप वाला, तो उसको मैंने रिमूव किया है। उसको रिप्लेस करके मैंने अभी रिसेंटली परचेज किया था जिस पे अभी गोप्रो माउंट है, तो ये वाला माउंट मैंने परचेज किया था। ये वाला ये वाली रोड जो है बड़ी डेंजरस होती है, देखिए ये वाली रोड। खैर, चलाने वाले तो एसी भी चला रहे हैं और उसके बाद रजाई लेके सो रहे हैं, दैट्स अ डिफरेंट थिंग। सो हेलो, क्या हाल है? और इस वक्त रात के बज रहे हैं 12 और मैं घूम रहा हूँ इस वक्त दिल्ली की सड़कों पे। एक्चुअली मैं एक ने ख़ास पुराने दोस्त से मिल के आ रहा था मैं, और वो रहता है नोएडा सेक्टर 62। तो यहाँ पे लग गया जाम। अच्छा, मैं क्या कह रहा था, एक्चुअली जो पुराना जो मेरा कैमरा माउंट था स्ट्रैप वाला, तो उसको मैंने रिमूव किया है। उसको रिप्लेस करके मैंने अभी रिसेंटली परचेज़ किया था जिस पे अभी गोप्रो माउंट है, तो ये वाला माउंट मैंने परचेज़ किया था। ये वाला माउंट एक्चुअली बाहर से मतलब हेलमेट के बाहर से चिपक जाता है, सो यू जस्ट नीड टू स्टिक ऑन द हेलमेट आउटर शेल एंड द ग्लू विच इज़ मेड अप ऑफ दैट इज़ 3M। सो आई एम जस्ट ट्राइंग इट आउट फॉर द फर्स्ट डे एंड दिस इज़ टुडे ओनली आई हैव इंस्टॉल्ड दिस फॉर माई फर्दर राइड्स। आई डेफिनेटली यूज़ इट बिकॉज अर्लियर द कैमरा माउंट विच आई हैड दैट वॉज स्ट्रैप वन। आई जस्ट नीड टू रोल द स्ट्रैप, क्लिप इट और माउंट योर कैमरा, बट इन दैट इट इज़ अ प्रॉब्लमेटिक। वंस यू क्लोज द वाइजर देर इज अ माइनर गैप एट द एंड, सो टू फुलफिल दैट गैप यू हैव टू परचेज दिस माउंट। सो अलॉन्ग विद दिस माउंट यू ऑल्सो नीड टू परचेज टेथर, वट इज़ दैट, another mount, a small round shape mount, there is a thread on that, you just need to tie it up with the screw of that camera and then you get dual protection which can definitely save your camera, it will not gonna fall down so easily or such in case if it happened. So I'm just checking it out. I'm planning a ride within next 2-3 weeks, I guess. It will definitely help me out. So, still I have to way go because I live in South Delhi. Currently I'm at Akshardham, even a few meters away from Akshardham flyover. So you can see the night view of Delhi. I'll also show you how I fix it up over the helmet outer shell and how it is sturdy for the GoPro. So today morning it was a rainy and yesterday also it was a heavy rain. Due to that the temperature is 23 or 24 something, which is pretty good if you compare the other years in the month of May. So this year is quite surprising for all of us. Delhi's weather is like what you can say, like Delhi's weather is like an IPL. Nobody can predict. Some people are saying that it is unpredictable. Sometimes it is rainy, sometimes it is you know, in the month of May temperature goes down below 22 and 21. From past 1.5 or 2 months it's keep changing. Sometimes it is rainy, sometimes it is hot, sometimes it is very pleasant. So now I have reached Kale Khan. Basically there are three bus terminus. One is a Maharana Pratap, that is ISBT. Another big one is Anand Vihar, and this Kale Khan is the third one. So there are three bus terminus in Delhi. In the night we have to be very careful because heavy vehicular traffic. My goodness, who will say that the time is 12:15? Who will say? So much of traffic still. Traffic jam, my goodness. Where shall I go? I do not have another option. So much of traffic, so much. Is that, oh shit, is that close? My goodness.
बारापुला इज क्लोज. ओ समथिंग इज हैपनिंग ओवर हियर. ओ बारापुला इज क्लोज. सो द ओनली वे टू गो टू मूलचंद इज वाया आश्रम महारानी बाग. So that was the main reason of that few meter traffic jam. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency. A message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see. I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. Oh shit, oh shit, oh. ये वाली रोड जो है बड़ी डेंजरस होती है. देखिए ये वाली रोड, ये इस तरीके से काट देते हैं रोड को. और ये रोड में ना पूरी पूरी की पूरी बजरियां हैं रोड में, और ये बजरियां बहुत दिक्कत देती है. ये बजरी बहुत दिक्कत देती है. अगर बाइक की स्पीड ज़्यादा रहे तो इवन बंदा गिर भी सकता है. इवन मैं तो एक बार काफ़ी बचा था. अभी तो मैं स्लो ही था वैसे, और ऊपर से मेरा टायर जो है आगे में हवा कम है, तो वो ग्रिप को ज़्यादा पकड़ रहा है. और नीचे हैं बजरियाँ, तो वो ज़्यादा ही हो रहा है. क्योंकि टायर में क्या होता है ना, हवा अगर ज़्यादा कम हो तो भी नुकसान है, और ज़्यादा हो तो वो नुकसान इसलिए क्योंकि वो पूरा ग्रिप पकड़ता नहीं है फिर. लेकिन अभी मेरे को काफ़ी संभालनी पड़ रही है, क्योंकि हेलमेट ना यूँ हिल रहा है यूँ करके. चलिए अब यहाँ पर जो रेड लाइट है, लाल बत्ती है, यार इस पर इतना ज़्यादा मतलब जाम होता है ना जब शाम का वक्त होता है. अभी तो क्या रात है. ओ भाई साहब, यहाँ से तो ठंड लग रही है. चिराग दिल्ली से थोड़ा आगे आया हूँ मैं, और यहाँ पे एक्चुअली पूरा मास्टर प्लान एरिया है, पूरा पार्क इतना बड़ा, तो उसके बगल से निकल रहा हूँ तो बहुत ठंड लग रही है. ख़तरनाक वाली, मतलब ऐसा साल तो पता नहीं, कम ही गए होंगे शायद. तो अभी भी मतलब एसी और कूलरों की इतनी नीड नहीं है. कूलर तो फिर भी काफ़ी लोगों के थोड़े बहुत चल ही रहे होंगे, बट ये खैर चलाने वाले तो एसी भी चला रहे हैं और उसके बाद रजाई लेके सो रहे हैं, दैट्स अ डिफरेंट थिंग. बट नीड सच में है कि नहीं, दैट्स द मेन मुद्दा. तो भाई साहब घर की काफ़ी नज़दीक, घर के काफ़ी नज़दीक पहुंच चुका हूं मैं. चलो यार अब कैमरे को बंद करते हैं, और जो सेटअप किया हुआ मैंने हेलमेट में वो मैं दिखाता हूँ. अगर अभी रात हो गई है, पता नहीं, नींद भी मेरे को काफ़ी आ रही है. और तब तक के लिए नए व्लॉग का करते हैं इंतज़ार, क्योंकि मैं भी इंतज़ार में हूँ कहीं जाऊँ घूमने. चलिए तब तक के लिए करते हैं कैमरे को बंद, और उसके बाद देखते हैं घर जाके सोएं या क्या करें.